का लैपटॉप हो गया क्या? जानू चप्पल वो तीस है कि वो सर डाउन होगा, मतलब चार्ज नहीं होगा। अगर मैंने लगाया, अगर नहीं हुआ तो फिर अगर वापस कर देना नहीं होगा तो आपने सामने ही ऑन कर लीजिएगा। अरे वो लगाएंगे तुरंत ऑन हो जाए, कर लीजिए करना हो तो, लेकिन जल्दी करिए। कैसे तो ऑन करिए उसको पहले। अरे बहुत है, बस लगा लीजिए ना, लगाइए ना 2 मिनट। कंपनी को वहाँ लाइट जल रहा है। इसको प्रेस करके तब छोड़ो, तब ऑन होगा। हम भी 2-4 दिन निकलवा ले रहे हैं बजाज कार्ड से।